आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद मिर्ची निकलेगा या चॉकलेट? जिनको लगता है इसके अंदर मिर्ची निकलेगा वह लोग लाइक करके कमेंट में M लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर चॉकलेट है वह सब्सक्राइब करके कमेंट में C लिखे। चलो काट कर देखते हैं किसका जवाब सही है। बड़े बड़े सेलिब्रिटी को सभी लोग लाइक करते हैं। आज देखते हैं वहां के लिए कौन कौन लाइक करके और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में यह वाला इमोजी सेंड करता है। यहाँ तो मिर्ची थी दोस्तों। जिसका जवाब सही तो कमेंट कीजिए।